हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल यूजफुल इन्फो। आज की मेरी वीडियो सर्दी जुकाम से संबंधित है। बदलते मौसम में जुकाम, खांसी, एलर्जी और श्वास के रोग अधिक होते हैं। ठंडा गर्म एक साथ खाने से भी जुकाम हो जाता है। आप इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरी देखें जिससे आपको सही जानकारी मिल सके। मेरी सभी वीडियोस डॉक्टर द्वारा कंसल्टेड है। बदलते मौसम में सर्दी से बचाव की पूर्ण सावधानी रखनी चाहिए। सर्दी में लापरवाही से जुकाम हो जाता है और कफ बनकर सांस के रोग हो जाते हैं। जो शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं या जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग नहीं होती, उन्हें सर्दी जल्दी लग जाती है। ठंड में दिल के दौरे पड़ने की संभावना ज्यादा रहती है क्योंकि सर्दी से दिल में सिकुड़न आती है। बुखार, वायरल बुखार, खांसी, जुकाम, दस्त, त्वचा में खुश्की ड्राइनेस होती है। जब मौसम में बदलाव होता है उस समय बाजार की चीजें नहीं खानी चाहिए। डॉक्टर द्वारा लिखी जाने वाली दवाएं जुकाम में आराम तो करती हैं, पर उससे जुकाम ठीक नहीं होता, रोग दब जाता है और फिर दोबारा हो जाता है। अब मैं आपको सर्दी जुकाम के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बता देती हूँ। सर्दी जुकाम में दूध, दही नहीं लेना चाहिए क्योंकि दूध बलगम बनाता है। यदि दूध लेना हो तो मोटी इलायची, 2 पीपल जो आपको जनरली मर्चेंट स्टॉप पर मिल जाएगी, 2 छुआरा, 4 खजूर, इनमें से कोई भी एक चीज आप दूध में उबाल कर तब दूध पिएं। सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए सबसे अच्छा विटामिन सी का प्रयोग है। अगर आप विटामिन सी प्रचुर मात्रा में लेते हैं तो आपको खांसी जुकाम कभी नहीं होगा क्योंकि विटामिन सी हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग करता है। और इसके साथ आप अन्य इलाज भी कर सकते हैं जैसे गरारे करना, शहद अदरक का सेवन या भाप लेना आदि। सर्दी में गुड़ और काले तिल के लड्डू खाने से जुकाम, खांसी आदि रोग नहीं होते। अतः सर्दी में खांसी जुकाम से बचने के लिए इनका सेवन करें। कमजोर मस्तिष्क के कारण भी सर्दी जुकाम सदा बना रहता है। ऐसे रोगियों को जुकाम की दवाइयों से कोई लाभ नहीं होता। ऐसे लोगों को भोजन से पहले छिलके के साथ ही सेब खिलाएं। इससे मस्तिष्क की कमजोरी दूर होगी और यह नुस्खा विशेषकर बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है। जिन्हें जुकाम बार बार बना रहता है उन्हें अंगूर और आंवले का सेवन अधिक करना चाहिए या रोज 50 ग्राम अंगूर कम से कम खाएं। इससे जुकाम लगना बंद हो जाएगा। गर्म पानी के साथ मुनक्का लेने से भी जुकाम ठीक हो जाता है। अगर आप बड़े हैं तो 5 मुनक्का कम से कम खाएं, या अगर यह उपाय आप बच्चे के लिए कर रहे हैं तो बच्चे को 2 मुनक्का आप दे सकते हैं। अगर आपको मेरी बताई इन्फो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं हर बार ऐसे ही यूनिक कंटेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाती रहती हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। टेक